क्यूट है ना? क्या नाम रखी इसका? मटन बिरयानी। इन्होंने मुझे बोला था कि दिल से याद करना मैं आ जाऊंगी, है ना, पार्ट 1 में 6 साल लगा दिए। मैंने कितना दिल से, हाथ से, मतलब दिल से याद किया इनको। वो दूसरी लड़कियों की तरह तो थी नहीं, वो तो बस हम लड़कों जैसी थी। उन दोनों का रिएक्शन वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर दे। मैं ऐसे ही नए नए इनके वीडियो लाता रहूँगा।